हेलो दोस्तों, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। और आज आपको दिखाने वाले हैं, ये देखो, ये लड़का यहाँ से देखो पूरा यहाँ से वहाँ तक आप धान रोक सकते हो। और ये बंदा यहाँ पे मछली पकड़ सकता है, पर इसका जाल छूट गया है। बताओ ये माइक लाना भूल गए। अरे यार, तुम्हारा बंसी कहाँ है? माइक सर कहाँ है? अरे तुम्हारा बंसी कहाँ है? माइक कहाँ? अरे मेरे घर पे है। जाओ। ओहो, अरे बड़ा भैया